आदरणीय साथियों एवं आदरणीय बहनों, प्रणाम। खू खू खू, इन दिनों जिधर देखो जिधर खू खू का शोर सुनाई दे रहा है। बहुत सारे लोग संक्रमण के कारण, बहुत सारे लोग सर्दी के कारण खांसी के शिकार हैं। खांसी के बहुत साधारण, बहुत अच्छे अच्छे उपचार हैं, करिए। अदरक का रस, 1 चम्मच अदरक का रस, थोड़ा सा गुड़ या शहद, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा काला नमक, ये मिला करके अच्छे से रात को सोने से पहले ले लीजिए। पानी पहले पी लीजिए पूरा, ताकि ये लेने के बाद में 1 घंटा 1.5 घंटा तक पानी नहीं पीना है। इससे आपको खांसी में आराम मिलेगा। दिन में भी यदि आप थोड़ी देर आराम करते हैं तो आराम करने से पहले ये ले लीजिए। दोपहर में ले लीजिए, रात को सोने से पहले ले लीजिए, आपको खांसी में जल्दी से जल्दी आराम मिलेगा। जिनको और ज़्यादा सूखी खांसी है, आराम नहीं मिल रहा है, तो बड़ी इलायची के दाने, काली इलायची आती है ना, बड़ी इलायची जो गरम मसाले में होती है, तो उसके दाने निकाल करके वो मुंह में चूसते रहिए। उससे भी आपको आराम मिलेगा लगातार। फिर कुछ खाना पीना है तो उस समय वो दाने थूक दीजिए और खा पी लीजिए, फिर नए दाने मुंह में ले लीजिए। मुलेठी लगातार चूसते रहें। जिस तरह से ये इलायची के दाने चूसते हैं, उसी तरह से मुलेठी चूसें, उससे भी आपको आराम मिलेगा। इसी तरह से नमक के पानी से, है ना, गुनगुना पानी ले लें, गर्म पानी ले लें, उसमें थोड़ा सा काला नमक ही, है ना, दूसरा नमक नहीं, काला नमक डाल दें थोड़ा सा, और थोड़ा खारा खारा हो जाए, उससे गरारे करें, उससे भी आपको आराम मिलेगा। इसी तरह से मूली का रस निकाल लें, जैसे गाजर का रस निकालते हैं, और या फिर मूली के पत्तों का रस निकाल लें। जो लोग मूली का सेवन नहीं करते हैं वो मूली के पत्तों का रस बना लें और उसको गरम कर लें। गरम करके और उसमें थोड़ा सा काला नमक मिला दें और उससे गरारे करें, तो गले की सिकाई होगी। गले की सिकाई होने से आपको बहुत आराम मिलेगा। इसी तरह से अजवाइन को यदि 1 गिलास पानी में डाल दें तपेली में, और उसमें 2 टीस्पून अजवाइन डाल दें और उसको उबालने के लिए रख दें। वो उबलेगा, उसकी जो भाप है, उसकी जो स्टीम है, वो इनहेल करेंगे तो उससे भी आपका कंजेशन दूर होगा और आपको आराम मिलेगा। इसी तरह से एक खास चीज़ बता रहा हूँ मैं, घी के साथ काली मिर्च। अब देखिए, घी के साथ में काली मिर्च के बहुत सारे फायदे हैं। तो उसमें एक फायदा ये भी है कि खांसी, भारतीय मसाले न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाते हैं, मैंने बताया ना, आपके किचन में ही है आपकी हर बीमारी का इलाज, और आपके किचन में ही है कैंसर सहित कई गंभीर बीमारियों का इलाज, मतलब बीमारियां हैं। तो उन बीमारियों को निकालिए। जैसा मैंने कहा, बहुत सारी बीमारियां मैंने बताई है अपने दूसरे वीडियोस के अंदर कि आपके किचन में ये चीज़ें हैं जो बीमारियां पैदा करने वाली, तो उनको घर से बाहर निकालिए। और जो मसाले हैं, भारतीय मसाले, वो आपको कई बीमारियों से बचाते हैं। हमारे यहाँ की संस्कृति, हमारे यहाँ का खान पान, हमारे यहाँ का रहन सहन, अलग अलग एरियाज़ के अंदर अलग अलग तरह का खान पान है पूरे देश में। वहाँ के क्लाइमेट के हिसाब से, वहाँ के वायुमंडल की परिस्थितियों के हिसाब से वो सारा का सारा खान पान बना हुआ है। तो हम अपने खान पान की तरफ लौटें, बजाय कि फास्ट फूड, जंक फूड, जो ये वेस्टर्न कल्चर आई है, जो पाश्चात्य सभ्यता आई है, ठीक है, उसमें हम ये नहीं देख रहे गुण दोष कि ये खाना हमारे शरीर के लिए लाभप्रद है भी कि नहीं है। यदि कोई मेरे को ये बता दे कि हाँ, ये जो पिज़्ज़ा, बर्गर वगैरह, ये जितना भी सारा का सारा हम खा रहे, फास्ट फूड, जंक फूड, पैक फूड, यदि वो शरीर का जरा सा भी पोषण करता हो तो मैं बता दूं, मैं चैलेंज करता हूं, सिवाय नुकसान के वो जरा भी फायदा नहीं करता। जबकि भारतीय मसाले न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाते हैं, बल्कि आपकी सेहत के लिए भी उनसे अनगिनत लाभ हैं। ऐसा ही एक मसाला है काली मिर्च।
आपको बता दूं 7वीं शताब्दी में काली मिर्च, एक एक काली मिर्च गिन करके टैक्स चुकाया जाता था। काली मिर्च का इतना मूल्य था, दहेज में काली मिर्च दिया करते थे लोग। काली मिर्च बहुत एक इतना ज़बरदस्त मसाला है कि जो आपके जीवन भर बहुत कदम कदम पर हर बीमारी में वो लाभप्रद है। काली मिर्च खून साफ करती है, काली मिर्च खून पतला करती है, काली मिर्च में सेरोटोनिन होता है जो ब्रेन के लिए अमृत है, रसायन है। काली मिर्च एंटी कफ है। तो काली मिर्च के साथ में यदि घी, काली मिर्च के अंदर पिपेरिन नामक तत्व पाया जाता है जो ब्रेस्ट कैंसर के विकास को रोकता है। इस मसाले में विटामिन सी, विटामिन ए, फ्लेवोनॉइड्स, कैरोटीन और अन्य एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो शरीर में खतरनाक फ्री रेडिकल्स को बेअसर करते हैं, जिससे आप कैंसर से भी बच सकते हैं। यह है काली मिर्च का कमाल। तो काली मिर्च को घी के अंदर, क्योंकि घी भी विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट और हेल्दी फैट का एक बेहतर स्रोत है, ऐसा माना जाता है कि घी से बने भोजन और सब्जियां खाने से आपको अधिक पोषक तत्वों को अवशोषित करने में मदद मिल सकती है। घी भी विटामिन ई का अच्छा स्रोत है। विटामिन ई में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। विटामिन ई के एंटीऑक्सीडेंट गुण कैंसर, गठिया और मोतियाबिंद के जोखिम को कम करते हैं। तो आप जो है ये काली मिर्च आपके इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। ये काली, और सर्दियों का मौसम है इस समय में, महामारी का दौर है इस समय में, तो ऐसे समय में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर 1 चम्मच घी में मिला करके या उसको हल्का सा गर्म करके और आप सेवन करेंगे तो उसके कंजेशन से आपको आराम मिलेगा, खांसी में आराम मिलेगा, सूखी खांसी भी इससे ठीक होगी। इसी तरह से काली मिर्च के कारण आपकी आंखों की, ये जो काली मिर्च और घी का ये प्रयोग है, यदि ये करेंगे तो इससे आपकी आंखों की रोशनी को भी बढ़ावा मिलेगा, अच्छी रहेगी। घी में इतना गुण है, शुद्ध देसी गाय का घी, कि यदि आप पाँव के तलों में आधा घंटा 1 घंटा घिसें, आधा घंटा है ना, दोनों पाँव के तलों में, तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी। आप थोड़ा सा घी लेकर के और ऐसे कनपट्टी में मसाज करेंगे तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी। 10 मिनट ये मसाज कर लीजिए, आधा घंटा पाँव के तलों में मसाज कर लीजिए, देखिए आपकी आंखों की रोशनी। यहाँ तक कि आपका कितना भी बड़ा बुखार हो, कितना भी लंबा बुखार हो, कितना भी भारी बुखार हो, यदि आपने 1 घंटा पाँव के तलों में घी लगा करके देसी गाय का और कासे की कटोरी से, पेंदे से घिस दिया, तो आपका बुखार छूमंतर हो जाएगा और लंबे टाइम तक बुखार आने का नाम नहीं रहेगा। मेरा चैलेंज है, मेरा दावा है, क्योंकि मैं जानता हूँ ना, मैंने अनुभव किया है। 2-2.5 महीने से मुझे कंटिन्यू बुखार था, 103, 104, 103, 104, 102, ठीक है। और वो 2-2.5 महीने का बुखार एक ही रात में गया है, ये कासों की कटोरी का प्रयोग करने से। क्योंकि मैं उस समय में इतना व्यस्त था कि मैं कुछ भी नहीं करना चाहता था, मेरा खाना पीना भी छूट गया था। किताब, आप लोगों के लिए किताब तैयार करने में लगा हुआ था, किचन थेरेपी और खाना खजाना। तो क्योंकि मैंने देखा कि यदि कभी मेरे को कुछ हो गया तो मेरी बहुत सारी चीज़ें जो भी मैंने सीखी है, समझी है, पढ़ी है, लिखी है, वो सारा का सारा ज्ञान मैं आप में बांट जाऊं, कहीं मेरे साथ ना चला जाए, इसलिए मैंने रातों रात किताबें तैयार करने के लिए दिन रात मेहनत की। तो उसके कारण मेरे को ऐसा हो गया था, तो चला गया। तो ये जो चीज़ें हैं, इसी तरह से शीत पित्त, जो ये स्किन का एक रोग है जिसमें चकत्ते हो जाते हैं, इसकी वजह से स्किन पर लाल रंग के दाने हो जाते हैं जिनमें लगातार खुजली होती है। इससे राहत पाने के लिए भी आप आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर को 1 चम्मच देसी घी में मिला करके रोज़ सुबह खाली पेट सेवन करिए, तो आपको स्किन की प्रॉब्लम में राहत मिलेगी। बहुत ही अच्छा रहेगा, ये बहुत बेहतर परिणाम मिलेंगे आपको। और इसको लगातार जारी रखिए, 2-3 महीने तक लगातार जारी रखिए। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर 1 चम्मच घी में मिला करके सवेरे सवेरे खाली पेट खा लीजिए। इसी तरह से जोड़ों का दर्द है तो जोड़ों के दर्द में भी आपको राहत मिलेगी। ये इसी तरह से उसको काली मिर्च को भून करके घी के साथ में खाइए, तो आपको जोड़ों में, जॉइंट पेन में प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आराम मिलेगा।
शुगर लेवल को कंट्रोल करने में भी मदद मिलेगी, आपका पाचन तंत्र भी इससे मजबूत होगा। ठीक है, तो इसलिए आप और मतलब आपका जो हृदय से संबंधित प्रॉब्लम है ना, हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम है, उसमें भी घी और काली मिर्च का मिश्रण जो है वो आपका लाभ करेगा और ब्लड सर्कुलेशन में भी सुधार करेगा, क्योंकि काली मिर्च जो है ब्लड सर्कुलेशन को तेज करती है, कहीं खून का थक्का नहीं जमने देती। तो इसलिए अखरोट खून को पतला करता है और काली मिर्च जो है वो रोटेट करती है। तो कुल मिलाकर के मैं खांसी की बात कर रहा था, उसी संदर्भ में ये दूसरी बातें भी मैंने कहा साथ में आपको बता दूं ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो। इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, उपयोग करें और अन्य लोगों को भी ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी पूरा लाभ मिल सके और इसका पुण्य आपको मिलेगा। तो हमारे जितने भी वीडियो हैं कोशिश करें आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, अपने रिश्तेदारों को, अपने मित्रों को, आपका कोई मंडल है तो उसके अंदर, आपका कोई संगठन है तो उसके अंदर, इन सबको शेयर करिए। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।